उसकी प्लेट में देखती हूँ क्या है। अरे वाह, इसकी प्लेट में तो केक वाली आइसक्रीम है। चलो यार एक काम करती हूँ, इसको चेंज कर देती हूँ। ओए राहुल जल्दी से उठ, रूक पेपर सीजर और देख मैं जीत गई। अब मैं अपनी प्लेट में देखती हूँ क्या है। अरे वाह यार, इसमें तो बड़ी वाली आइसक्रीम दिख रही। चलो यार मैं इसको खा लेती हूँ। अरे वाह यार, ये तो बहुत ही ज्यादा टेस्टी है। अब जल्दी से मैं इस पूरी आइसक्रीम को खा जाती हूँ। अरे वाह यार, इसे खाकर तो मेरा पेट ही भर गया। और राहुल जल्दी देख तेरी प्लेट में क्या है। और हाँ चिंकी, अभी देखता हूँ, लेकिन उससे पहले अगर आप भी अपनी माँ से प्यार करते हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करो। लाइक और सब्सक्राइब वही करेगा जो अपनी माँ से प्यार करता है। अरे बाप रे, मेरी प्लेट में तो रियल केक वाली आइसक्रीम दिख रही। चलो यार मैं इसको ही खा लेता हूँ।